शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, वो कि जिसके हाथ में बादशाही है, बड़ी बरकत वाला है और वो हर चीज पर कादिर है। उसी ने मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन अच्छे काम करता है, और वो जबरदस्त है, बख्शने वाला है। उसी ने 7 आसमान ऊपर तले बनाए। ए देखने वाले, क्या तू रहमान की तख्लीक में कुछ नक्स देखता है? जरा